आपका स्वागत है। कृपया अपनी कुर्सी की पेटी बांधे रखें और विमान के पूरी तरह रुक जाने तक अपने स्थान पर बने रहें। तेरे को भी मेरे से प्रॉब्लम, मेरे को बोल। मेरे बच्चे लोग को बीच में मत डाल। भाई को यार मैं फ्लाइट एंड बाकी था ना। कौन है? लगे जरा लगे कहाँ से आती है?